अरे श्यामू भाई, लगता है इस बकरे को बहुत ही जोर से भूख लगा है। अरे ले बकरे, तू हरी हरी घास खा ले। अरे श्यामू भाई, ये तो घास ही नहीं खा रहा है, इसे क्या हो गया? आज तो ये बकरा गया, आज तो मैं इसे खा के ही रहूंगा। बहुत ही जोरों की भूख भी लगी हुई है। पकड़ लिया, अभी इसे पानी में जाकर आराम से खाऊंगा। अरे मालिक मालिक, वो हरामी मगरमच्छ हमारे बकरे को ले गया। अरे मालिक मालिक, जल्दी कुछ करो वरना वो बकरा मर जाएगा। लेकिन लाइक सब्सक्राइब करना पड़ेगा। अरे हाँ हाँ मालिक, ये लोग लाइक भी करेंगे और सब्सक्राइब भी करेंगे, ये लोग बहुत अच्छे हैं। तो फिर चलो आज उस मगरमच्छ को जहाज में लगे तोप से उड़ा देता हूँ। ये ले मगरमच्छ मेरे तोप का गोला।